अरे क्या हुआ? हाँ चल मर हाथ जल्दी मर। हो गया। उसके बाद आएगा पावर और फैन, फैन के बाद सीलिंग, बाद इसका टेम्परेचर बढ़ाओ। भाई धीरे धीरे बोलेगा वो भी रिकॉर्ड होगा। काका सीलिंग आ गया। नहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा। नहीं दिख रहा है। मेरी का यूनिफॉर्म की भी ना टाइम जा रहा है, टाइम जा रहा है। तो यार क्या कर रहा है? एक भी रुपया सीलिंग यूनिफॉर्म ये बाजू आ जाना, लाइट मारता है पूरा। अभी ये अच्छा नहीं दिखा सकता। चलेगा ना, तो नीचे का मारो, लाल है ना ये पाउच।